शाम की चाय के साथ कुछ क्रिस्पी सा बनाते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए 1 कप मैदा, हाफ कप सूजी, जीरा, अजवाइन, नमक और कलौंजी। एक बाउल ले लेंगे, उसमें हम मैदा ऐड कर लेंगे, सूजी ऐड कर लेना है, सारा सब कुछ ऐड करना है। उसके बाद 1 चम्मच भर के हमने घी का ऐड करना है और उसको अच्छे तरीके से हाथ से मिक्स कर लेना है। ठीक है, उसके बाद पानी के साथ हम गूंद लेंगे, जैसे आटा गूंदते हैं इसी तरीके से। अभी गोल रोटी की तरह हम गूंद लेंगे। उसके बाद इनके साइड कट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। जब हो जाएगा तो इनकी कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद हमने क्या करना है, गरम गरम ऑयल में इनको फ्राई कर लेना है जब तक ये क्रिस्पी ना हो। ये बहुत मज़े के और बहुत क्रिस्पी बनते हैं। आप लोग एक दफ़ा ट्राई करिएगा, आप लोगों को ज़रूर पसंद आएंगे। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट लाजमी कीजिएगा। तब तक अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।